हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका एमआर मैकेनिकल टेक में। गाड़ी है डिज़ायर 2021 की मॉडल है, पेट्रोल इंजन है। इसके अंदर जो मेनली गाड़ी जो जिस कारण से हमारे पास आई है, तो इंजन के अंदर मिसिंग है 2 नंबर सिलेंडर, काम नहीं कर। चलते हैं इंजन के अंदर और इसकी क्या एक्चुअल प्रॉब्लम है वो चेक करते हैं। इग्निशन स्विच ऑन है, दिखाइए पूरा मीटर यहाँ से। चेक लाइट भी है, चेक लाइट आ रही है, बैटरी वाली लाइट, सारी लाइटें आ रही है। गाड़ी को मैं करता हूँ स्टार्ट। तो स्टार्टिंग में तो कोई दिक्कत नहीं है, स्टार्ट बढ़िया है। चेक लाइट कंटिन्यू जल रही है, ये यहाँ से ये देख सकते हैं। चेक लाइट ऑन है, चेक लैम्प को चला जाना चाहिए। अभी मैं मॉर्निंग का समय है, इस वजह से आरपीएम रेस है गाड़ी को, क्योंकि अभी अभी स्टार्ट ही कर रहा है। कुछ टाइम बाद ये स्लो हो जाएगा। इंजन की कंडीशन देखते हैं। कस्टमर की जो कंप्लेंट थी इंजन में हंटिंग है, वाइब्रेशन तो है इंजन के अंदर। वाइब्रेट हो रहा है, थोड़ा सा इंजन हाई है क्योंकि अभी सुबह सुबह का समय है, इस वजह से थोड़ा इंजन आरपीएम हाई है, अब डाउन हो रहा है। मिसिंग है गाड़ी, वाइब्रेशन है। ये गाड़ी एक्चुअली में हमारे पास किसी गैरेज से आई हुई है, इस वजह से ये देख सकते हैं कुछ खुला हुआ है। ये चेक हुआ है गाड़ी हमसे पहले भी, तो काफ़ी वाइब्रेशन है। ये वाइब्रेशन है इंजन में, यहाँ से दिख रहा होगा। इंजन में कंपन है, ये पता चल रहा है कि कोई सिलेंडर इसकी मिस फायर है, कोई सिलेंडर इसका काम नहीं कर रहा प्रॉपर। स्टार्टिंग ठीक है, स्टार्टिंग में कोई दिक्कत नहीं है, पर इंजन के अंदर वाइब्रेशन है। ये देखिए, ये देखिए, ये देख सकते हैं, वाइब्रेशन है इस गाड़ी के अंदर। फॉल्ट कोड एक बार चेक करते हैं इसके। इन सुजुकी न्यू जैपनीज मार्केट है इंजन, ओके। रीड ट्रैवल कोड, तो फॉल्ट देखिए P0300, रैंडम मिस फायर डिटेक्टेड, करंट में है। P0302, सिलेंडर 2 मिस फायर डिटेक्टेड, करंट में है। और मास एयर फ्लो का है ये, तो ये एयर मास वाली सेंसर निकली हुई थी, एयर फिल्टर वाली, अभी मैं लगाया हूँ, इस वजह से बन रहा है। सिलेंडर नंबर 2 का यहाँ पे फॉल्ट भी बन कर आ रहा है। P0302, सिलेंडर 2 मिस फायर डिटेक्टेड, सिलेंडर 2 जो है मिस फायर कर रहा है। तो स्कैनर में भी हमारे लेट एक्सीलरेशन है, एक्सीलेटर काफ़ी लेट है। चेक लाइट कंटिन्यू है। एक बार मैं इसे क्लियर करने की कोशिश करता हूँ, क्या ये क्लियर हो पाता है। क्लियर करने से पहले गाड़ी को बंद करना ज़रूरी है, बंद में ही क्लियर किया कीजिए। तो इसे क्लियर कर देते हैं। तो नो डीटीसी फंड, फिलहाल ये जा चुका है। अब देखते हैं प्रॉब्लम हमारी सॉल्व हुई है या नहीं। चेक लाइट भी चला गया है, अब चेक लाइट नहीं है, चेक लाइट फिलहाल नहीं है, पर इंजन में वाइब्रेशन है अभी भी। देख सकते
सकते हैं कितना ज़्यादा इंजन हिल रहा है, कंपन कितना ज़्यादा है। वाइब्रेशन है इंजन में, जबकि चेक लैम्प तो हट चुका है। 2 नंबर सिलेंडर मिस फायर डिटेक्टेड, ये फॉल्ट बन रहा। ये रही 2 नंबर वाली कॉइल। ये 2 नंबर सिलेंडर काम नहीं कर रहा। ये 2 नंबर देखिए कपलर हटा दिए हैं, पर इंजन में कोई चेंजिंग नहीं है। अब मैं हटाता हूँ 1 नंबर वाली को। ये देखिए कंपन बढ़ गया है, इंजन के अंदर कंपन बढ़ गया है। इसका मतलब है कि ये 1 नंबर काम कर रहा है, सही काम कर रहा है 1 नंबर। तीन नंबर भी काम कर रहा है, देख सकते हैं इंजन में वाइब्रेशन ज़्यादा बढ़ गया है। चार नंबर वाली को भी चेक कर लेते हैं। 4 नंबर भी काम कर रहा है, वाइब्रेशन बढ़ गया है। फॉल्ट 2 नंबर में ही है। पहला स्टेप मेरा ये है, ये कॉइल जो है हमारा स्पार्क प्लग के साथ काम कर रहा है या नहीं कर रहा, इसको मैं चेक करता हूँ। ये देख सकते हैं 2 नंबर वाली कॉइल को मैं बाहर निकाला हूँ। बाहर निकाल के इसे मैं अपने पास सिंगल पीस प्लग था, उसमें मैं लगा दिया हूँ इसे। अब देखते हैं हमारा प्लग काम कर रहा है। तो शायद दिख रहा हो, स्पार्क हो रहा है, प्लग हमारा स्पार्क हो रहा है। इसका मतलब है देख सकते हैं स्पार्क ठीक हो रहा है। इसका मतलब है कि यहाँ तक जो हमारा प्लग है वो सही है, काम कर रहा है, प्रॉब्लम कहीं और है। इसको कंफर्म करने के लिए एक काम और कर सकते हैं। ये 3 नंबर वाली को मैं लगाऊंगा 2 नंबर में, और 2 नंबर वाली को मैं डाल देता हूँ 3 नंबर में, इस तरीके से। गाड़ी स्टार्ट है, वाइब्रेशन सेम है, वाइब्रेशन में कुछ फ़र्क नहीं पड़ा है। ये देख सकते हैं मैं 2 नंबर वाले को लगाया हूँ 3 नंबर वाले में। तो देखते हैं कि सिलेंडर हमारा कौन सा 3 नंबर वाला काम कर रहा है। फर्क नहीं पड़ा अभी, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। इसका मतलब है कि अभी भी 2 नंबर ही सिलेंडर काम नहीं कर रहा। इसको निकालते हैं एक बार, 3 नंबर वाला। ये देखिए फ़र्क पड़ गया, वाइब्रेशन बढ़ गया इंजन। 3 नंबर सिलेंडर काम कर रहा है, यानी कि हमारी यहाँ तक वायरिंग, कॉइल, स्पार्क प्लग सही है। अब चलते हैं इंजेक्टर की तरफ। पीछे साइड इंजेक्टर है, इंजेक्टर को चेक करते हैं, फ्यूल इंजेक्टर। तो फ्रेंड्स, इसमें फाइनली मुझे फॉल्ट मिल गया है। क्या फॉल्ट है आइए मैं दिखाता हूँ आपको। आइए, ये एक सिलेंडर पे 2 इंजेक्टर है, जूम करके दिखाइए इंजेक्टर को। ये पहला नंबर सिलेंडर है,
पहले वाले सिलेंडर पे 1 और 2 इंजेक्टर, ये देख सकते हैं। ये दूसरा नंबर है, दूसरे वाले पे 1 और 2। तो पहला 2 इंजेक्टर, एक का ये है और एक वायर ये है। इस पर सप्लाई चेक करता हूँ मैं। तो गाड़ी को मैं स्टार्ट कर लिया हूँ। देखिए, एक प्रोब को मैं 1 नंबर वाले इंजेक्टर पे लगा रहा हूँ, 1 नंबर वाले सिलेंडर वाले इंजेक्टर पे। और ये देखिए बल्ब कितना बेहतरीन जल रहा है। अब आ जाते हैं 1 ही नंबर वाले सिलेंडर पे दूसरी वाली इंजेक्टर। ये देखिए, इसमें भी सप्लाई प्रॉपर वोल्टेज आ रही है। अब आ जाते हैं 2 नंबर वाली सिलेंडर पे, 2 नंबर वाली सिलेंडर की पहली इंजेक्टर। ये देखिए, इसमें सप्लाई नहीं आ रहा वोल्टेज। और 2 नंबर सिलेंडर पे जो दूसरी इंजेक्टर है उसको चेक करते हैं। तो दूसरी वाली इंजेक्टर पे करंट आ रहा है, दिखाइए बल्ब, ये देख सकते हैं। तो ये रहा 2 नंबर सिलेंडर की पहली वाली इंजेक्टर। क्योंकि एक सिलेंडर पे 2 इंजेक्टर है, तो इस वाले वायर में कहीं ना कहीं है पंगा। या तो ये वायर कहीं से ब्रेक है या फिर ECM इसकी गड़बड़ है। तो फॉल्ट तक तो पहुंच गया हूं मैं। सिर्फ एक इशारा मिला है कि हमारे 2 नंबर वाले सिलेंडर पे जो पहला इंजेक्टर है उसके अंदर वोल्टेज नहीं आ रहा है। तो अब चेक करते हैं वायरिंग की कंटिन्यूटी और कंफर्म करते हैं कि वायरिंग में हमारी कहीं से वायरिंग ब्रेक है या फिर ECM फॉल्टी है। तो वायरिंग पूरी चेक हो चुकी है, देख सकते हैं कैसे बिखरी पड़ी है वायरिंग। वायरिंग में हमें फ़ॉल्ट नहीं मिला है। फ़ॉल्ट मिला है हमें इसके ECM के अंदर। ये गैस वाली ECM है, इस ECM के अंदर फ़ॉल्ट है। ये शॉर्ट है कहीं ना कहीं। क्यों शॉर्ट है ये, वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये है तो गैस की ECM, गैस वाली CNG वाली। ये देख सकते हैं, ये इसकी कपलर है CNG वाली ECM की। ये रेड कलर की जो वायर है ये है 2 नंबर वाली इंजेक्टर पे गई हुई है, जिसमें हमें वोल्टेज नहीं मिल रहा है। ये देख सकते हैं, ये वायर 2 नंबर वाली इंजेक्टर की है और बीच से ये रेड कलर जॉइंट है। तो भेजते हैं इस ECM को रिपेयरिंग के लिए। गाड़ी हमारी स्टार्ट है और पहले 2 नंबर वाली जो सिलेंडर थी उसकी पहले इंजेक्टर पे करंट नहीं आ रहा था, सप्लाई नहीं आ रहा था। अब देखिए, ये रहा हमारा बल्ब। अब देखिए बल्ब कंटिन्यू ब्लिंक कर रहा है। ये देख सकते हैं, कंटिन्यू बल्ब ब्लिंक कर रहा है। अब वोल्टेज आने लगा है यहाँ तक। क्योंकि मैं ECM रिपेयर करके ये रही फिट हो चुकी है गाड़ी के अंदर। ये रिपेयरिंग होकर लग चुका है, फाइनल हो चुकी है गाड़ी हमारी। कुछ वायरिंग बचे हैं फिट होना, जो कि अभी टेम्परेरी फिट करके गाड़ी को मैं स्टार्ट किया हूँ। और गाड़ी में वाइब्रेशन भी ख़त्म हो चुका है, गाड़ी साइलेंट हो चुकी है बिल्कुल। वाइब्रेशन अब नहीं है, जो मिस फायर कर रही थी वो हट चुकी है, देख सकते हैं ECM। अभी फाइनल फिटिंग करना बचा है काफ़ी कुछ। गाड़ी को मैं करता हूँ स्टार्ट। ये रही हाफ सेल्फ में गाड़ी स्टार्ट। चेक लैम्प गाड़ी में नहीं है, चेक लैम्प हट चुका है यहाँ से। चलते हैं इंजन की तरफ और देखते हैं कि जो वाइब्रेशन था गाड़ी इंजन में मिस फायर कर रही थी। ये देखिए, इंजन बिल्कुल स्मूथ साइलेंट खड़ी है इंजन, कोई हंटिंग कोई मिसिंग नहीं, मक्खन की तरह हर एक एंगल से। देखिए पहले 2 नंबर प्लग वायर निकालने पे कोई रिस्पांस नहीं था। अब इसकी 2 नंबर वाली प्लग की वायर को मैं निकालता हूँ। ये बाहर निकला और ये देखिए हंटिंग फिर से शुरू हो गया। 2 नंबर अब काम करने लगा है। ये देख सकते हैं इंजन कैसे कंपन कर रहा है। ये पहले वाली कंडीशन में अभी है और इसको लगाते ही ये साइलेंट हो जाएगा। ये देखिए इंजन बिल्कुल स्टेबल खड़ी हो चुकी है। तो ये देख सकते हैं कैसे साइलेंट है इंजन। फाइनल है, गाड़ी की बिल्कुल चाल बदल चुकी है, स्मूथ चल रही है गाड़ी।
ये आरपीएम से देख सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल स्मूथ है गाड़ी, मज़ा सा आ गया है, काम परफेक्ट हुआ है, फाइन चल रही है गाड़ी, किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं है, स्मूथ है। काम जब फॉल्ट मिल जाता है तो सही काम होने पे गाड़ी के अंदर कुछ मज़ा ही अलग रहता है। एकदम बिल्कुल मज़ा सा आ गया है। ये मीटर से ये देख सकते हैं, मीटर में मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये देखिए कितने एकदम बिल्कुल स्मूथ गाड़ी है। आरपीएम से ही देख सकते हैं, बड़े आराम से 70 80 90 100 का पहुँच जा रहा है गाड़ी, पता ही नहीं चल रहा, फाइन चल रहा, मज़ा सा आ गया। ओके फ्रेंड्स, थैंक्स।